जी अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो जी आज का व्लॉग बहुत मज़े का होने वाला है। अगर अभी तक चैनल को लाइक सब्सक्राइब और कमेंट नहीं किया तो कर दो ताकि आइंदा आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। यार आज के व्लॉग में ना हम करने जा रहे हैं पैरेट केज की सफाई। बहुत गंद उन्होंने डाल दिया है, बहुत गंदा कर दिया है अंदर से पैरेट केज को। तो आज के व्लॉग में हम सफाई करेंगे उसकी। और उसके बाद यार मैंने कुछ दिन नहीं, काफ़ी दिन पहले एक ब्लॉग, 2-3 ब्लॉग के ना स्टार्ट में शेर पड़ा था। मैंने कहा था जी हमारा ब्लॉग का इंट्रो जो है वो चेंज हम करते हैं और शेर आज के बाद पढ़ेंगे। लेकिन उसके बाद तो पढ़ेगा याद ही नहीं रहता, जब याद रह जाए तो पढ़ लेते हैं। लेकिन अब मैंने इंट्रो कर दिया, अगर अगले ब्लॉग में याद रह गया तो पढ़ दूंगा, अगर ना रहा तो चलो जी। तो चलिए अब शुरू करते हैं सफाई को और आपको दिखाते हैं। पहले तो आपको दिखाता हूँ पैरट केज की हालत है। ये जी पैरट्स हैं, ये इनकी ये है जो मीठे नहीं, ये इनकी इसे कहते हैं मेरे ख्याल से कुज्जी। ये देखें, ये अंदर देख रहे हैं वो विठा, ये विठे तब करते हैं। मुझे किसी ने बताया था कि जब इन्होंने अंडा देना होता, दुआ करो दे दें, अंडा देंगे फिर उसके आगे होंगे तो फिर ऐसे ज़्यादा हमारे पास तोते हो जाएंगे। वाह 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 वाह। तो अभी मैं सूंघता हूँ एक दफ़ा खुले को। सोना बड़ी स्मेल आ रही है यार इसके। यार मुझे डर है इधर से निकल ना जाएगा तोता इधर से। और नहीं यार नहीं भाई, ये बड़ी इधर से नहीं निकल सकते। तो अभी यार ना हम इनका जो एकदम मत खोलो, इनका जो खाने पीने वाला सिस्टम है वो भी रिफिल करेंगे दोबारा और फिर आपको अभी दिखाते हैं करके। तो ये हमने चाक निकाल ली है बाहर, ये चाक है। तो ये पानी वाला, ये है बाजरे वाला। स्मेल बहुत इधर दिखाओ यार, स्मेल बहुत गंदी आ रही है किसी गजब की। तो अभी ये निकलने लगा मैट, ये दिखाओ ऊपर करके दिखाओ। और डर रहे हैं। ओए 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 ले ये खुश होने वाली बात है। ओए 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 ओए, ये मैं पकड़ता हूँ उधर, ये फेंक कर आओ इसे। वो दरख्त के साथ छंड के मार के आओ, इसको ऊपर से उतारो जो भी है। आओ जल्दी जल्दी जल्दी। वो देखें जी, क्या छंड लाए हो? अभी वो मैट साफ कर रहा है, तो मैट साफ करके अब जब अंदर रखेंगे ये खुराक वगैरह सारी, तो फिर आपको दिखाता हूँ साथ साथ। A few moments later. तो जी हमने वो साफ करने की कोशिश तो की है, लेकिन अभी ये अभी ये साफ थोड़ा सा पड़ा हुआ है। इधर दिखाओ। यार मैं तो कहता हूँ इसको ड्राई क्लीन करवा ले। ला लो जी। तो अभी ये अंदर देखे छुप रहे हैं, डर रहे हैं कि क्या हो गया क्या नहीं हो गया। वो बुर्र, ये देखे। अभी ये भी गिरा कराओ, जाओ ये भी गिरा कराओ। और पानी इसके अंदर ना पानी लेते आना, मतलब इसे गिरा कर और इसे भी गिरा कर इसके अंदर पानी लेते आना, जाओ। ओ मम्मी, ये देखें जहाँ तेरे मुंह से मुक्का मारा मैं गिला कर देता हूँ। चल सुट। नहीं नहीं उधर से ही ले आओ, नलके से। हाँ ले आओ। वो देखें जी, अभी वो एट में लगा रहा है, ये A1 2 3 अभी ले आता है। ले आया है, अब ले आया है, अब भरा गया होगा। नहीं अभी तो 2 रहा है। आजा, ले आया, आ गया आ गया आ गया आ गया। ओए उसको भी उठाते ला साथ।
वो बाजरे वाला भी मतलब ले आना था साथ ही। ये पानी जी ले आया, ये देखें पानी ले आया। अभी पानी को रखते हैं इधर। अभी ये पैरट्स का केज है। अभी एक मिनट में, ये अंदर ना वो कचरा भी है, अभी वो कैसे निकलेगा? इस तरह से ये देखें इतना ही निकल सकता था। एक मिनट, तो ये निकल गया अंदर से भी कचरा। तो अभी वो अपने पाँव धोने लगा पड़ा है। यार जल्दी आ जा। तो अभी ये हमारे पास ये बाजरा भी पड़ा हुआ है, ये तो इसके साथ इसको धो लिया। चलो कुछ नहीं होता, इसके अंदर डालो। अभी पहले ये पकड़ो, फोन पकड़ो, मैं मैट अंदर डाल दूँ। अभी ये मैट अंदर डाल रही है, देखें जरा। उन्हें भी नजर आ रहा है, मैट अंदर जा। अरे मारना चाहिए मेरे को, मतलब निकल मुंह वाला मैट है कपड़ा। तो अभी ये ना बाहर आ जाए तोते। ये बाजरा भी हम उनके वो कोली या डब्बी है जो भी है उसके अंदर डालते हैं। ठीक कोली टिफिन ही समझ लो, छोटा सा। ये दो, इसे टिफिन कहते हैं। ये जो बाजरे के छापर की 8 लीरें लथी हुई हैं। ये और डाल दो, कुछ नहीं होता, रज के खा लेंगे। यार ये मिस्टर बकरी के पास हैं, किसी आम बंदे के पास तो नहीं है ना। बात तो ठीक है तुम्हारी। अभी ये देखें, अभी उधर से दिखाओ, उधर से ये देखें जरा यार, कुछ साफ हुआ है अभी। ये देखें।